बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। व्यूअर्स, मोहम्मद आसिम आज ऑटोकैड की एक नई कमांड लेकर आपके लिए हाज़िर हुए हैं। व्यूअर्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कमांड लाइन को कर्सर लाइन के साथ लाने का क्या तरीका है। जैसा कि हम यहाँ कमांड लाइन पे लिखते हैं किसी चीज़ की कमांड को, लाइन की कमांड को, इसी तरह मैं आपको बताऊंगा कि अगर हम चाहें तो ये कमांड लाइन आपकी इस कर्सर लाइन के बिल्कुल साथ भी आ सकती है, तो उसका क्या तरीकाकार है, चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर डीएस लिखेंगे, कमांड लाइन पे एंटर करेंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं ड्राफ्टिंग सेटिंग्स आ गई। ड्राफ्टिंग सेटिंग्स में जाके आप यहाँ पे मेन्यू है डायनामिक इनपुट, इसमें जब आप जाएंगे तो इसमें जाकर ये आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है शो कमांड प्रॉम्प्टिंग एंड कमांड इनपुट नियर द क्रॉस हेयर। तो ये वो जगह है जहाँ से आप इसको चेक करेंगे, यानी ये क्लिक टिक कर देंगे तो ये आपका जो जो कमांड है वो क्रॉस हेयर के नज़दीक आ जाएगी। तो चलिए अब मैं दिखाता हूँ आपको ये कैसे होगा। ये देखें, इसको चेक किया, चेक करके इसको ओके किया, ओके करके आप देखें कि जब मैं यहाँ पर लाइन की कमांड देता हूँ तो ये कमांड लाइन पे लिखा जाता है। अब मैं आपके सामने ये वाला बटन जो F12 से भी ऑन होता है और इसको डायनामिक इनपुट बटन भी कहते हैं, इसको जब आप ऑन करेंगे तो फिर लाइन की कमांड देंगे तो ये देखें कि क्रॉस हेयर के साथ आपकी कमांड आ गई है। इसमें आप जो भी कमांड देना चाहते हैं, मूव की कमांड देंगे तो आप देखें कि ये आपके क्रॉस हेयर के साथ आ गई है। बाज लोग चाहते हैं कि इस तरह की सहूलत मिल जाए तो वो ऑटोकैड में इस तरह से यहाँ से मिल जाती है। तो आपको दोबारा समझा दूं कि डीएस करके आपने यहाँ पे डायनामिक इनपुट पे जाना है और इसको क्लिक करना है, ओके करना है और फिर यहाँ पर एक बटन है डायनामिक इनपुट मोड का, इसको आपने या F12 करेंगे तो फिर भी ये बटन ऑन हो जाता है और इस तरह ये ऑफ हो जाता है। ये देखें, जैसे ही मैं इनको दबाता हूँ तो ये ऑन हो जाता है और तो जैसे ही ये बताऊँ तो ऑफ हो जाता है। तो इसको जब ऑन करके हम यहाँ पे कोई भी कमांड देंगे, कॉपी की या मूव की या कोई भी, तो देखें ये क्रॉस हेयर के साथ आ जाता है। तो व्यूअर्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, अस्सलामुअलैकुम।